नमस्कार दोस्तों, मैं दीपा मेहता एक बार फिर हाजिर हूँ आपके लिए एक नया विषय लेकर के। कई दफा हमने देखा है कि हमारे घर में या हमें खुद भी हल्की हल्की खांसी हो जाती है, कभी कभी बेवजह। कभी मौसम का चेंज आया या कभी हमने ठंडा पानी पिया। ये तो एक ऐसे कारण है कि हमें समझ में आता है कि मौसम चेंज हुआ, हमने कुछ ठंडा और खट्टा खाया तो हमें खांसी हुई। हमें कई दफा ऐसा भी देखने को मिलता है कि कुछ खांसी हमारी बहुत लंबे समय तक चलती रहती है। हल्का सा कफ हुआ नहीं कि खांसी की समस्या शुरू हो जाती है। क्या आप भी जानना चाहते हैं कि ऐसी खांसी का जड़ से इलाज कैसे हो सकता है? आप कैसे अपनी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं? जानिए डॉक्टर त्रिपाठी से। मैं डॉक्टर एस बी त्रिपाठी, डायरेक्टर आयुर्वेदिक रिसर्च सात्विक आयुर्वेदम। आज आपके सामने हमें खांसी हर समय क्यों होती है और इससे बचने के उपाय क्या हैं, इस विषय पर कुछ आपको उपाय बताने जा रहे हैं। एक्चुअली खांसी को आयुर्वेद में कास शब्द कहते हैं। कास का अर्थ होता है कि जब आप खांसते हैं तो गले से कसैले बर्तन की तरह खर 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 आवाज आती है। तो वास्तव में ये होता क्यों है? होता इसलिए है कि जो हम सांस लेते हैं तो सांस की नली में जब किसी भी कारण से सूजन हो जाती है और वो वहाँ कफ रुक जाता है तो सांस की नली को वो वहाँ इरिटेट करता है कि मैं कफ हूँ। तो उस कफ को निकालने के लिए हम लोग खांसते हैं ऐसे करते हैं तो कफ वहाँ से निकल जाता है। लेकिन देखा यह गया है कि आजकल लोग दवा लेते हैं कफ को सुखाने की। ज़्यादातर लोग यही देते हैं, डॉक्टर लोग कोई सिरप दे देंगे, एंटीहिस्टामिनिक दे देंगे, तो वो कफ वहाँ सूख करके सांस की नली में सूख जाता है और हर समय इरिटेट करता है। तो हर समय जब इरिटेट करता है तो वो कफ निकल तो पाता नहीं, वहीं सूख गया है। तो हर 2 मिनट में, हर 4 मिनट में लोगों को दिन हो या रात हो खांसी आती ही रहती है। तो ऐसे कंडीशंस में जब किसी को भी खांसी हो तो पहले तो ये कोशिश करें कि अगर आपको कफ हुआ है या कोई इन्फेक्शन हुआ है तो जो भी आप दवा लेते हैं उसको एक मात्रा से अधिक ना लें। 2 या 3 दिन, जहां कफ सूखने लगे तुरंत आप बंद कर दें। दूसरी चीज ये कि यदि आपको खांसी है तो उसको पिघलाने के लिए घर में सीतोपलादी पाउडर रखिए और उस सीतोपलादी पाउडर को आधा चम्मच साहस से दिन में 3 बार चाटिए। एक खदरादी वटी आती है उसको मुंह में रखिए और चित्रक हरित की या व्याघ्री हरित की दवा आती है, इसको सुबह शाम खाइए 2 बार। तो जो कफ जकड़ा हुआ है वो धीरे धीरे पिघल जाता है और पिघल करके खांसी में आराम मिलता है। अगर आप बहुत मिर्चा मसाला खाते हैं या बहुत गर्म चीजें खाते हैं तो सूखी खांसी में मिर्चा मसाला गर्म चीजें ना खाइए, बहुत घी तेल ना खाइए, नहीं उससे भी खांसी हो जाती है। और जो सूख गया है गला उसको तर करने के लिए मिश्री और सौंफ थोड़ा सा मुंह में रखिए, उससे गला पिघलता है। अगर ये भी नहीं होता तो छोटी हरड़ आती है, छोटी हरड़, उसको बाजार से ले आइए, उसको 1 चम्मच घी में भून लीजिए 10-15 हरड़, और जब वो फूल जाए, जले ना, तो उसके टुकड़े करके मुंह में रखिए। तो जितनी भी सूखी खांसियां हैं वो सब इस घरेलू इलाज से ठीक हो जाती है। बस इतना ध्यान रखना है कि गर्म चीजें आपको नहीं खाना है, और जो अगर आप कोई कफ को सुखाने वाली दवाइयां खा रहे हैं, चाहे एंटीबायोटिक या एंटीहिस्टामिनिक, उनको तत्काल बंद कर दीजिए तो आपको खांसी से निश्चित ही राहत मिलेगी। देखिए, अगर कफ की खांसी है तो तुलसी और अदरक फायदा करेगी। अगर कफ नहीं है तो आप तुलसी अदरक मत लीजिए, सिंपल आप शहद ले लीजिए गर्म पानी में। सिंपल शहद ले लेंगे थोड़ा मुंह में डाल करके तो उसमें आराम मिल जाएगा, हल्का गर्म पानी गले में, तो सूखी खांसी में आराम मिलेगा। अगर कफ नहीं है तो मत लीजिए। कफज खांसी में तुलसी का रस, अदरक का रस फायदेमंद है। देखिए, अगर पुरानी खांसी है तो उसका कारण देखना पड़ेगा। कहीं उसके फेफड़े में कोई खराबी तो नहीं है, टीबी तो नहीं हो गया है, गला तो नहीं खराब है उसका, गले में सूजन तो नहीं है। तो ये हमको देखना होगा ना कि कहीं उसके फेफड़े में तो खराबी नहीं है। अगर बाई चांस एक्सरे आपने कराया उसमें टीबी है
तो फिर आपको ट्यूबरकुलोसिस का भी इलाज करना पड़ेगा, तब कहीं जाकर के खांसी ठीक होगी। देखिए, जो खांसी स्मोकर को होती है तो स्मोकिंग करने वालों की जो सांस की नली है वो नली सिकुड़ जाती है और वहाँ जो जमा हुआ कफ है वो निकल नहीं पाता। इसी को करते हैं ना स्मोक की एलर्जी। तो बहुत सारे लोगों को स्मोक की धुआं से एलर्जी हो जाती है, धूल से एलर्जी हो जाती है, या घर में खाना बनता है मिर्चा मसाला का, मिर्चा छौंका, उससे तुरंत खांसी आने लगती है। तो इसका अर्थ ये होता है कि जो सांस के रास्ते से धुआं जा रहा है, चाहे वो घर के मिर्चा का हो, चाहे बीड़ी सिगरेट का हो, चाहे पेट्रोल का हो, वो सांस की नली को इरिटेट करता है, इसलिए खांसी आती है। तो उनको स्मोकिंग बंद करनी पड़ेगी। अगर स्मोकिंग नहीं बंद करते हैं तो खांसी नहीं जाएगी। अगर बच्चों में खांसी होती है तो बच्चों में सीतोपलादी पाउडर, अगर 1 साल का बच्चा है तो 2 चुटकी, और गिलोय सत्व 1 चुटकी मिलाकर के साथ से चटाइए, खांसी ठीक हो जाएगी। आज खांसी में इतना ही। आप सभी को नमस्कार, और अगले एपिसोड के लिए फोकस चैनल देखते रहिए। सेहत से जुड़ी ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हासिल करने के लिए देखते रहिए फोकस हेल्थ चैनल। किसी खास जानकारी के लिए कमेंट करें। फोकस हेल्थ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें। इसके साथ ही बेल आइकन को टच करें ताकि समय पर आपको सभी नोटिफिकेशन मिलती रहें।